जैसे जैसे रात होती पक्षी की धड़कन तेज हो जाती है, कहीं ना कहीं कोई उल्लू ना जाए। लेकिन ऐसा क्यों? दरअसल उल्लू की उड़ान में बिल्कुल आवाज़ नहीं होती, साथ ही में उनको अंधेरे में सब कुछ क्लियर दिखाई देता है। इसीलिए रात में ईगल जैसे खतरनाक पक्षियों का भी कैम बजाते थे और छोटे पक्षियों को तो डिनर में खा जाते हैं। इसलिए पक्षियों को उल्लू का खौफ बना रहता है। और रात में आतंक का दूसरा नाम उल्लू। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।